Hello friends, welcome to my channel, Niti's Crochet Art YouTube channel. So today's video is a very special video because in this video we are going to make one flower stencil, this one. I know lots of people have liked this video and lots of people have asked how can we get this stencil, this one. I'm talking about this one. With the help of this stencil, we can frequently create lots of this kind of flowers without doing any crochet art. So that is the main reason why this stencil is very useful. So lots of people have asked from where we can get this stencil, but it's very difficult for me to give answer because this kind of stencil is easily available in India or in the big cities like Ahmedabad, Mumbai, Surat, etc. But in some area, like if you are belong to USA, US and other different cities, then it's really very difficult to get this stencil because this kind of stencil are not available in some of cities areas. So that is why in today's video I'm going to show you how you can create your own stencil using very few things. So please keep watching this video. We will see how to create this stencil. This is a very useful stencil and lots of people have asked question related with this stencil. That is the reason why I am creating this video. So आज का ये जो वीडियो है उसमें हम देखेंगे कि कैसे हम ये स्टेंसिल बना सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे पूछा था कि ये स्टेंसिल कहाँ पे अवेलेबल है, कहाँ से हम ये परचेस कर सकते हैं और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं. तो ये जो फ्लावर्स है ये मैंने ये स्टेंसिल यूज़ करके बनाए थे, ये सारे वुलन फ्लावर्स विदाउट क्रॉचेटिंग. और काफ़ी सारी एरियाज होती है जहाँ पर इस तरह के प्लास्टिक स्टेंसिल्स टूल्स अवेलेबल नहीं होते, तो उन केस में यू कैन मेक योर ओन स्टेंसिल. सो चलिए देखते हैं कैसे हम इसको बना सकते हैं. सो दिस वन इज द स्टेंसिल विच आई हैव यूज्ड फॉर मेकिंग वूलन फ्लावर्स. बट इफ यू डोंट हैव सच स्टेंसिल्स देन डोंट वरी, विदाउट यूजिंग दिस टूल यू कैन क्रिएट योर ओन टूल. सो दिस इज द थिंग यू नीड, अ वेरी स्मॉल साइज ऑफ प्लाई. This ply is easily available at any furniture shop. अगर आपके आस पास जहाँ पर भी फर्नीचर काम चल रहा होगा, नहीं तो कोई भी वुडन शॉप में इतना प्लाई का टुकड़ा वो लोग आपको फ्री में दे देंगे. सो फर्स्ट थिंग यू नीड इज अ वेरी स्मॉल पीस ऑफ प्लाई. लैमिनेटेड नहीं होगा फिर भी चलेगा, लैमिनेशन इज नॉट रिक्वायर्ड इन दिस केस, ओनली प्लाई शीट इज इनफ. द नेक्स्ट, here I am trying two size of, this one is a long one and this one is a short one. Whatever is easy for me will use that. Marker and this hammer. If hammer is not available at your home, then you can also use this. So let's start. Make circle. Total 12 points we need, so we will mark here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. So here, see this small woolen flower I have created with the help of this inner circle. I have not used this outer circle. So in this video I am just going to make this inner circle round. So let's make this. You can easily purchase from any hardware shop. Put like this. Similarly, we will apply for
all holes. Or with the help of this also, you can do this. Slowly, slowly, आपको work करना है. तो ऐसे ही आपको 12 points बनाने हैं. So in this way आपको continue रखना है. ये चारों equal level पे है. ऐसे ही हम हर एक points में इस तरह से रखेंगे. अब इतने वापस फिनिश करेंगे. सिमिलरली एट द एंड आल्सो विल शो यू हाउ यू कैन वर्क विद दिस टूल. सो फाइनली आई हैव फिक्स्ड ऑल दिस 12. सो जस्ट कंपेयर. हमने एग्जैक्टली उसी तरह से पॉइंट्स बनाए हैं जिस तरह से ये अंदर पॉइंट्स थे. तो चलिए देखते हैं इससे हम कैसे फ्लावर बना सकते हैं, कैसे यूज़ कर सकते हैं. सो लेट्स सी. डोंट स्किप दिस वीडियो, कीप वॉचिंग. सो हियर ये जो सारे फ्लावर्स हैं ये मैंने ये प्लास्टिक का स्टेंसिल यूज़ करके बनाए थे. तो बस ऐसा ही फ्लावर हम बनाएंगे आज. ये हमने प्लास्टिक का स्टेंसिल यूज़ करके बनाया था. सिमिलरली यही फ्लावर हम इससे ट्राई करेंगे. सो चलिए स्टार्ट करते हैं. सो इस तरह से पहले आपको एक नॉट बनानी होगी. सिंपल इस तरह से. अब हम इसको यहाँ पे इंसर्ट करेंगे. इस तरह से हम इंसर्ट करेंगे. एक्स्ट्रा थ्रेड को कट कर देंगे ताकि वो फ्लावर में ना दिखाई दे. ओके, आफ्टर डूइंग दिस नेक्स्ट वी आर गोइंग टू स्किप 4 पॉइंट्स. 1, 2, 3, 4 एंड इन द 5th पॉइंट वी आर गोइंग टू टेक टर्न. अगेन स्किप नेक्स्ट 4 पॉइंट्स. 1, 2, 3, 4 इन द 5th पॉइंट टर्न योर वर्क. सिमिलरली ऐसे ही आपको 1, 2, 3, 4 स्किप करने हैं 4 पॉइंट्स एंड इन द 5th वन यू हैव टू टर्न राउंड. 1, 2, 3, 4 इन द 5th वन वी विल टर्न राउंड. 1, 2, 3, 4 स्किप दिस 4 एंड इन द 5th वन वी विल टर्न राउंड. ओके,
again skip 4, so similarly continue in this way, 1 2 3 4 in the fifth one, 1 2 3 4 in the fifth one. तो आपको पांचवी नंबर में जो आपकी करंट पोजीशन है उससे पांचवी नंबर में फिफ्थ पोजीशन पे आपको इस तरह से वर्क इस तरह से घुमाना है, 1 2 3 4 इन द फिफ्थ वन. ओके, सो ये हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हुआ. यू कैन सी हमने यहाँ से स्टार्ट किया था, ये हमने नॉट बनाई थी और यहाँ से स्टार्ट किया था. तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट राउंड कंप्लीट हुआ. नाउ सिमिलरली वी आर गोइंग टू वर्क टोटल 10 राउंड्स. सो लेट्स कंटिन्यू, 1 2 3 4, स्किप 4 इन द फिफ्थ वन, 1 2 3 4, स्किप 4 इन द फिफ्थ पोजीशन, 1 2 3 4 इन द फिफ्थ पोजीशन, 1 2 3 4 in the fifth position, 1 2 3 4 in the fifth one, 1 2 3 4 in the fifth one. So isi tarah se aapko 1 2 3 4 in the fifth one aapko continue rakhna hai. Is tarah se aapko ghumate jana hai jaise jaise aap next levels badho. I must recommend you, all of you, if you don't have this stencil, then try to make your own stencil according to the size of flower you want. The diameter of this circle is, so this is the diameter of this circle, 4 centimeters. Diameter of this circle is 4 centimeters, and points are located between 1 to 5 centimeters, as you can see, just for size. So this is the diameter, and skip 0.5 centimeter both side and work with this hammer to mark these points. So, चलिए अगेन कंटिन्यू रखते हैं. दिस इज़ अवर करंट पॉइंट, स्किप नेक्स्ट 4 एंड इन द फिफ्थ वन टर्न योर वर्क, अगेन स्किप नेक्स्ट 4 इन द फिफ्थ वन टर्न योर वर्क, अगेन टर्न योर वर्क लाइक दिस. इस तरह से आपको घुमाते रहना है. सो यहाँ पे मैंने इतने लेयर्स वर्क किए हैं. अब हम कट कर देंगे यहाँ से थोड़ा धागा स्किप करके. अब जो है इतना धागा कट करने के बाद हम ये जो धागा है उसको ये सुई में से बाहर निकालेंगे. अब जो है नेक्स्ट, ये लास्ट पॉइंट था हमारा यहाँ पे ऊपर की साइड, ये
तो यहाँ से हम इस तरह से अंदर डालेंगे सुई। एक्चुअली नीडल से इजी नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे स्पेस नहीं है, सो दैट इज़ व्हाई वी आर गोइंग टू यूज़ दिस क्रोशे हुक। सो फर्स्ट वी आर गोइंग टू इंसर्ट दिस वुडन या वुडन थ्रेड इन दिस होल एंड अगर सुइया से आपको कंफर्टेबल ना हो क्रोशे आर्ट से, सो आप इस तरह से भी कर सकते हो नीडल यूज़ करके। सिंपली आपको इसमें से इंसर्ट करके सामने की साइड से निकालना है। फिर जो है हम यहाँ से इंसर्ट करेंगे और फिर अगेन इस तरह से हम ऊपर से बाहर निकालेंगे। वंस अगेन आई एम शोइंग यू, ये सामने से हमने निकाला, फिर नीचे से इस तरह से डाल के हम इसको इस तरह से प्रेस करके ऊपर से निकालेंगे। अब जो है वापस हम यहाँ से इस तरह से ये जो लास्ट धागा था यहाँ से इस तरह से नॉट बनाएंगे। ये हमने इस तरह से नॉट बना ली। अब जो है नेक्स्ट होल इसके पास वाला, हमने लास्ट टाइम यहाँ पे डाला था, तो इसके पास में से हम इस तरह से सुई को ये नीडल को बेंड करके सामने की साइड से नीचे से निकालेंगे इस तरह से। यहाँ पे हम लास्ट यहाँ पे थे। अब जो है वापस हम यहाँ से ही ले जाएंगे जहाँ से हमने निकाला था। यहाँ से हम इस तरह से सुई को नीडल को ऊपर ले जाएंगे सेंटर में, और फिर सेंटर से आपको इस तरह से प्रेस करना है अपना जो वर्क है उसको प्रेस करके नीडल को ऊपर की ओर लाना है। यहाँ पे ये बहुत ही बड़ी सुई है तो इसको निकाल के हम छोटी सुई यूज़ करेंगे। सो यहाँ पे मैंने छोटी सुई में डाल दिया है। अब जहाँ से हमने निकाला था इस तरह से, वहीं से हम इस तरह से कि सामने से निकालेंगे और फिर यहाँ पे ख़त्म हो जाए धागा। ये जो धागा है जिसको हम एक्सटेंड कर रहे हैं, इस तरह से एक नॉट बना लेंगे। सिमिलरली नेक्स्ट होल में से हम इस तरह से पास करेंगे। और फिर यहाँ से ही हम वापस निकालेंगे। इस तरह से नॉट बनाएंगे, इस तरह से सिक्योर करेंगे।
इसी तरह से हर एक दो पॉइंट्स के बीच में से आपको इस तरह से ओके जस्ट लीव इट सामने की जगह पे आप यहाँ से हर एक दो पॉइंट्स के बीच में से इस तरह से सुया निकालोगे इस तरह से नीचे से तो भी डायरेक्ट नॉट हम बना सकते हैं इस तरह से सिमिलरली यहाँ पे भी हम इसी तरह से हर एक दो पॉइंट्स के बीच में से हम इस तरह से सिक्योर करेंगे टाइटली जैसे कि यहाँ से हम नीचे से ले जाएंगे ये नेक्स्ट दो पॉइंट्स के बीच में से और फिर क्विकली इसको सिक्योर करेंगे इस तरह से सिमिलरली आपको कम्प्लीटली ऐसे ही करना है ये सबसे ईजी तरीका है वरना सामने की साइड से निकालोगे तो वो बहुत ही डिफ़िकल्ट है सुई को वापस लाना और छोटी सुई में से ये ऊन का धागा हम नहीं निकाल सकते सो इसी तरह से आपको ये सारे लूप्स कम्प्लीट करने हैं हर एक नेक्स्ट दो पॉइंट्स के बीच में से आप इस तरह से सुई को निकालिए और उसके बाद ये जो धागा है उससे आप दो राउंड्स लीजिए यहाँ से इस तरह 1 2 और फिर इसको इस तरह से खींच लीजिए तो भी ये सिक्योर हो जाएगा लेट्स सी एट द एंड तो यहाँ पे सारे लूप्स हमने सिक्योर कर दिए हैं अब हम स्लोली स्लोली निकालेंगे इसको एक्चुअली प्लास्टिक के स्टेंसिल से इजी रहता है इसको निकालना यहाँ पे सिर्फ एक दो लूप को निकालना थोड़ा प्रॉब्लमेटिक होगा उसके बाद सारे लूप्स आप इजीली निकाल सकोगे यहाँ पे इसकी वजह से थोड़ी दिक्कत हो रही है निकालने में और यहाँ पे स्मूथली निकल जाता था लेकिन एक दो में प्रॉब्लम होगी जब हाफ निकल जाएगा तो हाफ हम ऑटोमेटिक इजीली निकाल सकेंगे अब हाफ बनाने के बाद दूसरा हाफ हम इजीली इस तरह से निकाल सकते हैं
सो ये जो हमने स्टेंसिल बनाया था उससे जो फ्लावर बनाया वो है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे टोटल 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7 राउंड्स ही मैंने वर्क किए थे, लेकिन आप इसकी विथ बढ़ाना चाहो तो 10 to 12 राउंड्स वर्क कर सकते हो। सो थैंक यू सो मच, ये सक्सेसफुली बना। और जो लास्ट ट्रिक मैंने आपको बताई, डायरेक्टली नीडल, छोटी नीडल इंसर्ट करके डायरेक्टली हम दो दो पॉइंट्स के बीच में से इस तरह से नॉट करें तो उससे इजीली बन जाता है। सो वंस अगेन थैंक यू सो मच। ये वीडियो एक एक्सपेरिमेंट पर्पस से ही मैंने क्रिएट किया है और बहुत सारे लोगों ने एक्चुअल में क्वेश्चंस पूछे थे कि हम ये कैसे परचेज कर सकते हैं, कहाँ से ये स्टेंसिल मिल सकता है, ये फ्लावर बनाना है कैसे हम घर पे बना सकते हैं। सो फॉर दैट पर्पस ओनली आई हैव क्रिएटेड दिस वीडियो, क्योंकि मेरे पास तो है ही, लेकिन जिन लोगों के पास नहीं है और उनको ये फ्लावर बनाना है तो उनके लिए ये खास वीडियो था। और आई थिंक YouTube पे आपके लिए ये पहला वीडियो होगा कि आप खुद इस तरह का स्टेंसिल कैसे बना सकते हो और उससे कैसे फ्लावर क्रिएट कर सकते हो। ये फ्लावर था वो ये स्टेंसिल यूज़ करके हमने बनाया, और ये जो फ्लावर है वो हमने ये स्टेंसिल यूज़ करके बनाया। दोनों में डिफरेंस इतना है कि यहाँ पे रोज़ कम है और यहाँ पे रो वाइज आप पेटल्स देख सकते हो, जबकि यहाँ पे रैंडम पेटल्स आपको दिखने को मिलेगी। और यहाँ पे नंबर ऑफ़ रोज़ भी ज़्यादा है जबकि यहाँ पे नंबर ऑफ़ रोज़ हमने कम वर्क किया था। सो थैंक यू सो मच, होप यू लाइक दिस वीडियो एंड होप यू फाउंड समथिंग यूजफुल इन दिस वीडियो। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और एक बात, इसमें बीच में अगर पॉसिबल हो तो आप होल बना सकते हो। अगर बीच में आप इस तरह से होल बनाओगे तो आपके लिए बहुत ही इजी रहेगा वर्क करना, लेकिन घर पे ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि हर एक के पास मशीन नहीं होती, ड्रिलिंग मशीन। सो एवरीवन कैन नॉट ड्रिल दिस पार्ट, दिस सर्कुलर पार्ट। सो दैट्स व्हाई लाइक दिस सर्कुलर पार्ट इज एम्प्टी एंड हियर इज अ सॉलिड। So that's why I have just chosen this last option for securing these petals. So once again, thank you so much. Have a nice day. Enjoy.